हाय गाइस, मैं हूं डॉक्टर स्वाति एंड वेलकम टू माय चैनल। फ्रेंड्स, अभी 2 दिन पहले यहाँ न्यूयॉर्क में पिछले 5 सालों का सबसे बड़ा स्नो स्टॉर्म आया। स्टॉर्म तो गुजर गया, पर पीछे छोड़ गया बर्फ की एक मोटी सी चादर, जो अमूमन होता नहीं है यहाँ। तो हमने इस इवेंट को कर लिया वीडियो में कैद और आपके साथ शेयर कर रही हूँ अपने आसपास के प्लेसेस का नया सा उजला सा रूप। सबसे पहले घर से निकलते ही कुछ दूर चलते ही आ गए हैं हम ईस्ट रिवर वाटरफ्रंट, जो जाना जाता था एक समय अपने मैरीटाइम ट्रैफिक एक्टिविटीज के लिए और अब है एक टूरिस्ट अट्रैक्शन। अब हैं हम पास ही के एक पार्क में, जहां बच्चे हों या बड़े, सभी ने बर्फबारी का जमकर मजा लिया। खूब सारे स्नोमैन और ढेर सारी स्नोबॉल फाइट्स। Finally, we are at Madison Square Garden Park. It is named after the 4th US President, James Madison. आमतौर पर क्रिसमस पर जगह जगह पब्लिक क्रिसमस ट्री डिस्प्ले किए ही जाते हैं, बट इन अमेरिका दिस वाज द फर्स्ट प्लेस वेयर इट वाज डिस्प्लेड। ये पार्क गर्मियों में जितना हरा भरा दिखता है, अभी दिख रहा है उतना ही सफेद। पत्तों के बिना पेड़ों ने जैसे बर्फ की चादर ओढ़ रखी हो। I hope you had fun watching the video. If you liked my video, please hit like. और मेरे साथ और ढेर सारे एक्सपीरियंसेस शेयर करने के लिए प्लीज शेयर एंड सब्सक्राइब। और हाँ, नोटिफिकेशन बेल बजाना मत भूलिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो। बाय बाय।